जनाब इधर भी लेन बनती है पूरी खानेदार जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता सारे भैन भरा ठीक हो। सो मैं थोड़ा मेज़बान मंसूर जट जी नाज़रीन, अज अस आए हैं कनेली चकसवारी मलोट मुकाम पर। इतना जनाब मठवाले लेतरी होनी है, हर साल घाक अपनी लेतरी होनी है। इस साल फिर से आए हैं, हर साल की तरह इस साल फिर से आए हैं। सो पिछले तक नहीं, उस बंदे काफ़ी लगे ढोल बाजिया लेतरी हुई है, मतलब एक मेला हो रहा, घाक अपने का मेला हो रहा। इतना तकरीबन बंदे बहुत ज़्यादा इकट्ठे हुए हैं, जो तकड़े ले जो कपड़े ले हूँ जुड़ने पुन तुसें दसने लेतरी तकड़े कै सूरत है। उस तो बाद खाना देना उसी वो खासा वो दसा। अज अं वीडियो उसी बड़ी मजे नहीं अज जो जुड़ने तुसें दसने ढोलों बाजियां जो बंदे घाह कपी रहे हैं और भांगड़े मारने तुसें दसने अज जो साढ़े नाल। वाह जी वाह। हाँ और अगर टीम कोड़ी नहीं रखी है
ਇਹ ਜਨਾਬ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਹ ਤੁਕੂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅੱਲਾ ਜੀ कपड़ा का वो एक कितने नवे लेतरी पर आया पहली बार आया सर नहीं पता नहीं सी इतने इतना का कपड़े नहीं सराल लगे जिसमें लगी है क्या वजह हुई है ना स्पेशल सूट लाए सी ना जिस सराला ना लगा तो मैं स्पेशल लाई है जिस सराला लगा आखिर तो सरालियां पैकिंग कराया सी ये कुछ लगना पे पैकिंग सरालियां ये तो कुछ ये तो गोला जी पता लगा कि सूट लगा इधर जींस री पैंट लानी चाहिए नहीं वो साना पैसी ना क्यों ना साना नहीं मैं कट सा गिनी गिनी नहीं साना पैसी मैं कट सा त्रै बंदे आ गिनी गिनी कर सा बाकी जनाब तक नहीं सो ए जनाब लंगर शरीफ मेरा मेरा भेजो ए देखो जनाब की रोटी जनाब जी उस्ताद लेतरी कराई ने हां जी क्या हाल है जनाब जी खैरियत है ठीक हो ना ठीक ठाक ए देखो उसको जनाब जी ए लेना मंदियां पूरियां ए असां जिथे जाने चाचा अगे होने जी हाँ चाचा और अग्गे ही होना है। चखो हरा चाचा और अग्गे ही खड़े हैं जी। चखो ना बिस्मिल्लाह करो जी बिस्मिल्लाह। ऐसे को सालन बेरे इस मतलब है दो दो पुत्र है बोटियां और उस्ताद बन लगी हुई तको बिस्मिल्लाह भैया जी ये मैं कल कराई ले चलो भाई ये चक्सन जान नहीं है ये चक्सन बिस्मिल्लाह तको बड़ा जायका जी खो सही ना पूरा पूरा ही खाई होया हुन का भी है रिया ठीक है सर बहुत सोहना जायका जी क्या तेज नहीं ना ना बहुत बेहतरीन तारीफ यार ये चाचा रे ना फौज दे रहा फौज भी खाना फिर मिक्स ही होना जी जी काई ना तो नहीं उसको इधर ये भाई फौजी ऐसे नहीं उसको पूरी लेना मनती है इस तरह सालन बंडी रहे एक पुराना पूरा देसी सिस्टम है जनाब पुराने जमाने की शादियों में चलाना बस क्या करा जी देखो रखो रखो तको जनाब इधर भी लेन बनती है पूरी खाने दाने नहीं जनाब उसको हाँ जी बिल्कुल जनाब रोटी खाई रहे हैं मैं बैठे पूरा देसी सिस्टम में रखने वास्तों और ऐसा भी बैठे हुए बाकी बंदे रोटी जनाब देखो चाचा लेती उठाए हुए ये तो कोई जनाब जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम क्या हाल है ठीक हो ठीक ठाक सारा ये वर्दी लेने डाकिए लेने पुलिस लेने पुलिस वाले नहीं वर्दी लगी है जी अच्छा ये कुछ होंदी ने ये वर्दी है जी बड़े दूर कितने नहीं ये कोई सस्ती होती है 1000 रुपये नहीं जी जब तक मैं उसको वैसे तो फौजी वर्दी लगनी है जी फौजी लगनी होती है ना तुझे तुसा लगने डाकिया लगने वैसे मिगी ना जी मैं बस में डाकिया लगने ना ये क्या जी को मथे पे लिखे आ ये वर्दी डाकिया लिया जी क्या कर रहे हो ये नहीं डाकी नहीं हो सकती पक्की गल है जी हां जी ये नहीं हो सकती तुसा आए ना पीरा पर शिकसू पीरा पर हां जी अपना पिछली भी मुलाकात हुई थी ना जी 5 रुपए है तो कोई नहीं लगे बैज लगे यार इस बैज का क्या मतलब है इसका मतलब है रैंक होना जी इसका अच्छा जी तोर को तो फीते खीते लगे हुए और ये ले गए जी पूरा कहा कपड़े पूरा नहीं गिर मतलब कहा कपड़े से फौजी हो जी जी कहा कपड़े ने फौजी ए चाचा कहा कपी दसो संगी जी कहा कपड़े इंशाल्लाह दसा जी आज जनाब दराटी ने बुलाई की है अच्छा दसो गई शेर जनाब तको चाचा बैठे हो अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है ठीक हो वालेकुम सलाम जी ये ठीक है जनाब लेतरी पर आए हो जी थोड़ा ऊंचे बोल सो लेतरी पर आए जी अच्छा किट क्यों आए हो बुरजुनू आए हो जी ते इथे हर साल नहीं हो जी इंशाल्लाह ते अगर बात सो सारे ग्राने बंदे ने अगू पिछू
ਇਹ ਬੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗਰਾਣੇ ਵੀ ਆਂਦਾ ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਆਏ ਨੇ शिकसू आए बिल्कुल कसम आए तो ये कहा जो है सारा मकाई जासन शामी इंशाल्लाह हिम्मत तक करसन पूरी ढोला बजाने मतलब ढोला पेंसिंग नाल सारा सिस्टम चला गया साज नाल कपड़े अच्छा रौनक नाल कपड़े फिर रौनक बन जानी है प्यार नाल रौनक नाल बिल्कुल एक और चाचा अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम ठीक हो हां खैर तुसा पिछली बारी मुलाकात हुई लेकिन उन्होंने याद नहीं सुना कैसी मेरा मोहम्मद शफीक नाम वाला कि जगह सुने कार शिकास शिकस गुजर का सारा तलक है उसे शिकस हुई है लेतरी हां हुई है वो मकई उड़या मकई उड़ने दा इथे क्या सूरत हाल है जुनू कोई बड़ा अल्लाह ना करना है यार इंशाल्लाह ਵਧੀਆ ਹੋਸੀ ਕੰਮ ਮਕਾਈ ਤੇ ਜਸਨ ਜਣੇ चलो पुरानी रखी है सकाफत ग्रां च ये सिस्टम चलना लग गया हां चलना है वैसे तो तकरीबन खत्म होना जाना अबू कट है अबू कट है मेरा साथ या अल्लाह की मेहरबानी है हां फिर तू पता है शिक्का सिख जगह का नाम इस तरह है ये बड़े बडेरे ने वेले ना दा हुन बड़ा अल्लाह ना करम है ते असा जिस मैदानी गए हारे ना कर इंशाल्लाह बिल्कुल हां ये दो टीमां थई होनियां हां दो टीमां क्या दो टीमों ने क्या कोई सिस्टम बना के एक टीम कोई आगे लेकिन दूसरी पीछे रहनी है हां बस फिर अपना अपना जोर लासन ना इधर नाम शाम लेने होने ना तो क्या पिछली बारी भी हां ना ना बिल्कुल इंशाल्लाह ते जुनू कितने टोटल बंदे ने का कंपनी वाले का कंपनी वाले बंदे हैं यार 3 बंदे 15 15 बिल्कुल जनाब जी दूसरी टीम उठानी है शिकसन होगी दूसरी उठानी है तू भी नाल ही उठा नाल ही पिंड है हुई उस जगह का ना हैं क्या जगह ना उठना ना जगह का नाम है खोड़ी खोड़ी हां खोड़ी ते शिकसन जनाब टीम है हां का कंपनी हां बिल्कुल कोई ऐसा मसला नाले है असा शुरू तो मदानी पहने रहे हैं यार असा जो यासीन साहब का कहने 2 इलेक्शन आए ते गुजर फैमिली की ऐसी बिरादरी है जिसने ना जॉइंट हुई है लेनी नहीं है बिल्कुल तो वो 2 मुकाबले हुए बिल्कुल पहला मुकाबला भी हुआ दुआ अमर यासीन साहब ने भी बिल्कुल जनाब जी हेलो उस्ताद ये क्या यार ये टोल जने फाड़ी उड़ने